गाइज अभी हमारे साथ है KTM RC 125 न्यू एडिशन के साथ। सो चलिए इसका एक छोटा सा एग्जॉस्ट नोट चेक कर लेते हैं। अंडर वाली यहाँ पे आपको एग्जॉस्ट मिलती है। सो चलिए की को स्टार्ट करते हैं, देन बाइक को स्टार्ट करते हैं। बाइक स्टार्ट होने पे कुछ ऐसा इसका एग्जॉस्ट है, वही हल्का सा आप रेस देते हैं। सो इसका एग्जॉस्ट नोट कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और ऐसे मोर वीडियोज़ के लिए शुभम यादव को फॉलो करना ना भूलिएगा।